फिल्टर पड़े हुए हैं, ये दोनों आप देख सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए इसकी मेल मिट्टी धूल इतनी चढ़ी हुई है ताकि सारा फिल्टर जो है वो जमा हुआ है मिट्टी। ये देखिए, ये देखिए, ये मेल मिट्टी, ये देखिए कितनी जा रही है। मैं इनको थोड़ा फिट करके देखता हूँ। अभी नीचे देखिए कितनी मट्टी है। ये देखिए, ये सारी मट्टी। इस मट्टी की होने की मैं आपको एक वजह बताता हूँ कि अगर इस फिल्टर में ये मट्टी इस तक आ गई, इससे फिर वापस जो जाएगी हाइस पाइप से लेकर हमारी इंजन तक लेके अंदर से आएगी। अगर ये हमारी इंजन तक जाके गई ना तो हमारे जो वाल्व्स हैं इनमें जाके बैठेगी, रिंग पिस्टन जो है इनमें जाके बैठेगा तो वाल्व भी ख़राब हो जाएंगे और रिंग पिस्टन भी सही तरीके से काम नहीं करेगा। इनकी जगह मैंने ये फिल्टर रख दिया। अभी इनकी जगह कुछ ये फिल्टर है, कुछ तो बेहतर है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। उसमें जो मेल मिट्टी थी तमाम जायद थी, इसमें भी है लेकिन कम है, वो भी मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ। ये देखें, इसमें भी है लेकिन इतनी नहीं, ठीक है। पहले वाला जो था इसमें ये इतनी सारी मट्टी थी, बहुत जायद थी, लेकिन इसमें जो इतनी नहीं। फिर भी इस फिल्टर से मैं तो यही कह देता हूँ कि ये जो फिल्टर है फिर भी कुछ ना कुछ तो सही है। इसमें मेल मट्टी आएगी, इसमें जमा होएगी और इसके आगे तक जब तक जाए न जाने कितने 10, 15, 20 दिन के बाद तो इसके अंदर जाएगी, लेकिन 10, 15, 20 दिन तक तो हमारी इंजन के अंदर मिट्टी तो नहीं जाएगी ना।